गुड मॉर्निंग फार्मर। अपार्ट फार्मिंग में आपका स्वागत है। आइए आज हम एक बीमारी के बारे में बात करते हैं। आज जो नुस्खा बताने वाले हैं वो इसके रिलेटेड है। आइए, ये जो बीमारी का नुस्खा है सर्दी खांसी बुखार ये सब के रिलेटेड है। जैसे आइए देखिए, हमारी एक बकरी का आंख से पानी बहुत जोर से बह रहा है। इसमें भी है 100% असरदार है। देखिए इनका आंख, देखिए इनका आंख 3-4 दिन से सूरज नहीं निकला है, पूरा बादल था जिसके कारण इसका आंख से पानी बहने लगा है। ऐसा हमारे 2-4 बकरियों में देखा गया है। और मौसम खराब होने के कारण ये समस्या हर फार्मर में हर बकरियों में देखी जाती है। जैसे ये बकरा के देखिए, पूरा नाक से इसका पानी बह रहा है 2-3 दिन से। इसमें भी ये 100% असरदार काम करेगा। आइए और भी, आइए नुस्खे की ओर चलते हैं। आइए, जो हम नुस्खे का बात कर रहे थे वो नुस्खा ये है। इसमें एक्चुअली 4 चीजों का मिश्रण है। सबसे पहले लहसुन है, अदरक है और काला मिर्च है। इसमें आप चाहें तो तेल भी मिला सकते हैं। ये आपके बकरियों के लिए बहुत ही लाभदायक रहेगा। आइए इसको कैसे देना है ये हम बताते हैं। आइए हम बताते हैं इसको कैसे देना है। आप अगर कुटी देते हैं बकरियों को या भूसा देते हैं तो उनके साथ मिला के आप जरूर दे सकते हैं। ठंडे के दिनों में एक बात का अवश्य ध्यान रखें, पानी हमेशा गर्म। अगर आप पूरा कुटी अगर शांत दें तो पानी हमेशा गर्म ही दें। ठंडा पानी दीजिएगा तो बकरी को सर्दी होने का डर रहेगा। आइए देखते हैं कैसे मिलाया जाता है। सबसे पहले 3 हिस्सा में बांट लें आप, जितना जितना क्वांटिटी में आपको खाना देना है। ये मकई का दर्रा है। हमारे 3 हिस्सों में किया हुआ पूरा हो गया। अब ये जो है मटेरियल जिसको हम ग्राइंडर पीस लिए हैं उसे भी हम 3 हिस्सा में बांटेंगे। नमक, इसके साथ आप सरसों का खल्ली भी ऐड कर सकते हैं, तेल भी ऐड कर सकते हैं, दालचीनी भी ऐड कर सकते हैं। आपको जैसा इच्छा हो वैसा आप कर सकते हैं। अब थोड़ा थोड़ा तीनों में नमक दे दीजिएगा। उसके बाद आप इसे मिला दीजिएगा। अदरक से होता है यह है कि खांसी अगर होता है, रात में बकरी खें खें का आवाज़ निकालती है तो उसमें भी 100% असरदार इलाज करता है। आप देखिएगा, नोटिस कीजिएगा कि रात में आवाज़ निकालना कम कर देगी। एक बार आप ट्राई जरूर कीजिएगा। तीनों को हम बढ़िया से पानी देके मिला लेंगे।
ये हमारे छोटे बच्चों के लिए स्पेशल। इसमें कैसे करना है बताते हैं, आइए। सबसे पहले जो दर्रा हम थोड़ा सा बचा के रखे हुए थे उसको हम डाल दिए। साथ ही में अदरक वाला पान जो बचा हुआ था इसमें लटका हुआ, उसको हल्का हल्का मात्रा में डाल देंगे। धो के उसके बाद इसको एकदम मिला देंगे। इसमें उसका सर्दी भी हट जाएगा और आँख से पानी आना भी। जो बच्चों के लिए खाना बनाए थे उसे हम 2 भाग में कर लेंगे। आइए बताते हैं, देखिए कितने चाव से खाएंगे। आइए। चलो चलो। जैसा कि आप लोग देखें बकरी कितने चाव से खा रही थी। इसको देने का तरीका बताते हैं आपको। पर बकरी 1 ग्राम के अनुसार आप सान के सप्ताह में 1 दिन या सप्ताह में 2 दिन आप आपकी स्थिति के अनुसार दे सकते हैं। लेकिन ठंडे में आपको देना ही देना है। देने से आपको होगा कि सर्दी खांसी बुखार नहीं होगा।